नमस्कार मित्रों। पितृ दिवस के शुभ अवसर पर विश्व के समस्त पिताओं को समर्पित कुछ कविताएं। अभी कुछ समय पहले साहित्य कुंज ने पिता पर आधारित मेरी कविताओं का संकलन प्रकाशित किया। वह कविताएं अब मेरे स्वर में आपके सम्मुख पुनः समस्त पिताओं को नमन करते हुए। पहली कविता, पिता और मैं। यादों की अलगनी पर जब टांगती हूँ बचपन, झड़ते हैं अनमोल पल। यादों की अलगनी पर जब टांगती हूँ बचपन, झड़ते हैं अनमोल पल। दिखते हैं पिता एक एक पल चुनते हुए, दिखते हैं पिता एक एक पल चुनते हुए, सहेज कर रखते हुए। मैं मूछें खींचती हूँ, खिल उठती है कली उनके होठों पर। भोजन की थाली पर कौर बांधे बैठे हैं पिता, भोजन की थाली पर कौर बांधे बैठे हैं पिता मेरे इंतजार में। और दफ्तर को जाते पिता, दफ्तर को जाते पिता मुझे देते 10 पैसे की रिश्वत कि जाने दो उन्हें। ढलती सांझ दस्तक देते पिता, पुकारते मेरा नाम मानो और नाम याद नहीं। सेंध मारता कैशोर्य गुपचुप छूटता बचपन, छूटता पिता का साथ। अब पिता है, मैं हूँ, बीच में है झीनी दीवार मध्यवर्गीय वर्जनाओं की। अब पिता है, मैं हूँ, बीच में है झीनी दीवार मध्यवर्गीय वर्जनाओं की। पिता बोलते हैं, बतियाते हैं, बस सीने से नहीं लगाते। मैं अब बड़ी हो रही हूँ, मैं अब बड़ी हो रही हूँ। अगली कविता, पिता। बेटियां जब बड़ी हो जाती हैं, आज भी छोटे शहरों, गांवों में, मध्यवर्गीय परिवारों में खासकर किशोरावस्था से एक दूरी बनने लगती है पिता से। और जब विवाह की बेला होती है तब क्या होता है, देखें। धीर गंभीर मेरे पिता, धीर गंभीर मेरे पिता मुझे विदाई देते वक्त कितना रोए थे। धीर गंभीर मेरे पिता मुझे विदाई देते वक्त कितना रोए थे। रोए थे फूट फूट कर बच्चे के मानिंद, रोए थे फूट फूट कर बच्चे के मानिंद। मानो बेटी नहीं माँ जुदा की जा रही, मानो बेटी नहीं माँ जुदा की जा रही हो। क्यों होता है ऐसा, क्यों होता है ऐसा? ससुराल भेजते वक्त रोता है पिता, क्यों होता है ऐसा? ससुराल भेजते वक्त रोता है पिता। समस्त संवेदनाओं को इकट्ठा कर बहा देता है एक बार की, और फिर सूख जाती है उनकी आंखों की नदी, और फिर सूख जाती है उनकी आंखों की नदी। मन की लहरें आत्मीयता की स्वाति बूंद। क्यों बेटी हो जाती है पराई, क्यों बेटी हो जाती है पराई? इतनी कि उसकी पीड़ा नहीं झंकृत करते दिल के तार। क्यों वे बेटी पर हक की सीमा दामाद से तय करवाते? कब बदलेंगे पुरातन संस्कार, कब बदलेंगे पुरातन संस्कार? कब रोएंगे पिता मुझे फिर गले लगाकर, कब रोएंगे पिता मुझे फिर गले लगाकर? अगली कविता, मुस्कुराने लगे हैं पिता। एक बार फिर मुस्कुराने लगे हैं पिता, एक बार फिर मुस्कुराने लगे हैं पिता। खिल उठी है हंसी पोपले गालों के बीच, सूनी आंखों में तैरने लगी है उम्मीद की नाव।
एक बार फिर वे विचरने लगे हैं स्वप्न लोक में। एक बार फिर वे विचरने लगे हैं स्वप्न लोक में। बसने लगी है भीतर उजास की अनगढ़ दुनिया। बजने लगे हैं सितार सांसों में। एक बार फिर वे खिलने लगे हैं। एक बार फिर वे खिलने लगे हैं। खुलने लगी हैं पंखुड़ियाँ। नन्हा शिशु चहकने लगा है झुर्रियों के बीच। एक बार फिर माँ की मांग में दमकने लगी है सूरज की लालिमा। मुख पर रफ्ताब गगन। जीवन की सांझ कितनी सुंदर सतरंगी। अगली कविता। मेरा आसमान मेरे सामने लेटा था। मेरे सामने लेटा था वह। सिर उठाता फुसफुसाता मेरी नासमझी पर अफसोस जता। फिर धस जाता उसी जगह जो उसे कभी प्यारी न थी। मैं भौचक निहारा करती उसका उठना गिरना, जिसे बरसों देखा था गर्वोन्नत स्वाभिमान से दूर। मैं पास बैठी सुनती रहती उसके भीतर उमड़ते घुमड़ते बादलों की आवाज आई। तैरती निःशब्द ध्वनियां और मौन का कोलाहल। मैं रेत पर खड़ी नापा करती उस समुद्र की गहराई। मैं रेत पर खड़ी नापा करती उस समुद्र की गहराई। जाना चाहती पार, चुनना चाहती वे अनगिन सवार जो सीप के गर्भ में थे। पर कुछ ना कर पाने की व्यवस्था कोचती मुझे भी और उसे भी। मैंने देखा था ज्वार भाटे का उठना गिरना। मैंने ध्यान से देखा था ज्वार भाटे का उठना गिरना, बह जाना पीड़ा की अनंत कहानी का स्पर्श से मर्म को छूते हुए। मैं महसूस रही थी समुद्र में उफनती व्यथा का उद्दाम आवेग। मेरी हथेली पर हथेली रखी थी उसने। मेरी हथेली पर हथेली रखी थी उसने और खुलती गई थी राह। खुलते गए थे द्वार कई, उघड़ते गए थे सवाल परत दर परत। मौन की ताकत तब मैंने जानी थी। मौन की ताकत तब मैंने जानी थी। तभी तो जाना था कि बदले ही नहीं घुमड़ती उल्का भी बरसती है भीतर। तभी तो जाना था कि बदली ही नहीं घुमड़ती उल्का भी बरसती है भीतर। फिर सब होता है धुआं धुआं, आसमान धुआंया सा अस्पष्ट। ब्लैक होल से बचकर निकल आने की भरपूर कोशिश की थी उसने। ब्लैक होल से निकल आने की भरपूर कोशिश की थी उसने। फिर सिर उठाया था और हौले से निहारा था मुझे। फिर सिर उठाया था और हौले से निहारा था मुझे। उस समुद्र में जीवन की डोर थामे दिखा था मुझे एक अबोध जो बुला रहा था। उसके पास थीं सपनों की अनछुई पंखुड़ियां, उम्मीदों की दो चार लड़ियां और राख हो चुके विश्वास के भीतर जिंदा होती आस्था फिनिक्स की तरह। वह सौंपना चाहता था सब कुछ। वह सौंपना चाहता था सब कुछ। डोर से हाथ छूट जाने से पहले मैंने देखी थी
मैंने देखी थी चिरौरी करती उसकी आंखें और संभाल ली थी अनमोल थाती। उसने फिर चिरौरी की थी, उसने फिर चिरौरी की थी कि ओढ़ लूं उन्हें, हो जाऊं एक रस उनके साथ। ओढ़ लिए थे मैंने वे सब बारी बारी से, बरसों बाद मुस्काया था वह, बरसों बाद मुस्काया था वह, लर्जा था, बादलों ने गुनगुनाया था। बही थी त्रिवेणी एक बारगी, फिर तान ली थी मोटी चादर उसने मौन की। मैं भौचक एक बार फिर, वह शांत हो चला था, मैं अशांत। वह शांत हो चला था, मैं अशांत। वह आत्मलीन, मैं उसे टोहती हूँ। अब भी लेटा है वह, अब भी लेटा है वह शांत निरुद्विग्न, मगर वह तो नहीं। अब भी लेटा है वह शांत निर्विघ्न, मगर वह तो नहीं। वह हिला था, कंपित हुआ था ब्लैक होल में जाने से पहले। वह हिला था, कंपित हुआ था ब्लैक होल में जाने से पहले, और मेरी संज्ञा भोथरी हो गई थी। चेतना अब भी उलझी है, चेतना अब भी उलझी है उस त्रिवेणी के मर्म में, और मुट्ठी में रेत ही रेत, और मुट्ठी में रेत ही रेत। मैं लेट गई हूँ, मैं लेट गई हूँ उसी जगह उसी मुद्रा में। मैं लेट गई हूँ उसी जगह उसी मुद्रा में। शोर थम चुका है, शोर थम चुका है, और मेरी तलाश में मेरे सामने खुल गए हैं दरवाजे। दिख रही है बादलों की सतरंगी डोर, उल्का की दमक सुन रही हूँ, त्रिवेणी की कल कल, फिनिक्स का जीवन राग। मेरे भीतर मुस्कुरा रहा है वह, मेरा पिता मेरा आसमान। मेरे भीतर मुस्कुरा रहा है वह, मेरा पिता मेरा आसमान, मेरा पिता मेरा आसमान। अगली कविता मासूम पर। जब पिता नहीं होते हैं तब ज्यादा होते हैं अधिक पास। कविता है मासूम पर। रात जब सन्नाटे की नदी बह रही थी, रात जब सन्नाटे की नदी बह रही थी, तुम आए थे पिता। रात जब सन्नाटे की नदी बह रही थी, तुम आए थे पिता स्मृतियों का गुच्छा लेकर। मैं उनींदी आंखों से देखती रही थी तुम्हें, जीती रही थी वे लम्हे बूंद बूंद। वह सपना नहीं था, वह सपना नहीं था, ना ही हकीकत, मगर चेतना का द्वार खटखटा कर आए थे तुम। क्या मुझे चेताना चाहते थे? क्या मुझे चेताना चाहते थे, या सुकोमल एहसासों की बंधी गठरी खोलने आए थे तुम? क्या मुझे चेताना चाहते थे, या सुकोमल एहसासों की बंधी गठरी खोलने आए थे तुम? पिता तुम ही तो बाल संगी थे मेरे, पिता तुम ही तो बाल संगी थे मेरे। मेरा आत्मबल उम्र के पड़ावों ने समझाया था अर्थ तुम्हारे होने का। ढलान से ढलते हुए तुम हो गए थे बालक, निर्दोष निष्पाप। मासूम आंखें तुम्हारी ढूंढती रहती थीं कुछ कहीं सुदूर में शायद।
मासूम आंखें तुम्हारी ढूंढती रहती थी कुछ कहीं सुदूर में, शायद उन लम्हों को जब जिया करते थे तुम अपना बचपन मुझ में। मासूम आंखें तुम्हारी ढूंढती रहती थी कुछ कहीं सुदूर में, शायद उन लम्हों को जब जिया करते थे तुम अपना बचपन मुझ में। आज जब तुम अस्ताचल की ओट में हो, आज जब तुम अस्ताचल की ओट में हो, सिखा रहे हो पिता होने के सही मायने और संजो रहे हो गुम होता मेरा बचपन। पिता, सुनने में तुम्हारी उपस्थिति, सन्नाटे में तुम्हारा बतियाना, खंगालना स्मृतियों को जिलाए रखेगा मुझे चेतना के पार। तुम अनंत क्षितिज तक व्याप्त नील गगन हो, तुम अनंत क्षितिज तक व्याप्त नील गगन हो और कभी न तिरोहित होने वाला सूरज भी। मैं पल पल दीप्त हो रही हूँ, मैं पल पल दीप्त हो रही हूँ तुम्हारे दिव्य आलोक से। रात नहीं है, रात नहीं है, ना ही सन्नाटे की बहती नदी, बस तुम हो, मैं हूँ और हैं साथ बिताए मासूम पल यादों की गठरी से छलकते हुए। साथ बिताए मासूम पल यादों की गठरी से छलकते हुए। अगली कविता, ओ पिता। पिता का जाना और जाते हुए ना जाना। ओ पिता, ओ पिता तुम चले गए, ओ पिता तुम चले गए, छोड़ गए रुग्ण काया और रुग्ण प्रश्न जीवन के अनुत्तरित। ओ पिता तुम चले गए, छोड़ गए रुग्ण काया और रुग्ण प्रश्न जीवन के अनुत्तरित। तुम्हें जाना ही था, तुम्हें जाना ही था, नियत था सब कुछ, फिर भी तुम्हारी प्रतिबद्धता ढो रही थी रुग्णता, चिंता और रिक्तता में। तुमने कुछ कहा क्यों नहीं? तुमने कुछ कहा क्यों नहीं? क्यों रहे मौन? क्यों नहीं परोसी अपनी झल्लाहट हर बार की तरह? ओ पिता, ओ पिता तुम्हारी खामोशी भयभीत करती थी मुझे। ओ पिता, ओ पिता तुम्हारी खामोशी भयभीत करती थी मुझे। अनहोनी की आशंका फूट पड़ी थी गहरे दबे बीज से। तभी तो तुम भी तो रथ खींच रहे थे, तुम भी तो खींच रहे थे रथ टूटे पहिए पर। टूटने लगे हैं और समझने लगे थे तुम, और देने लगे थे संकेत नियति के विधान का। तुम समझ चुके थे, तुम समझ चुके थे देश परदेश का अर्थ, और समझाना चाहा था मुझे भी। तभी तो, हाँ तभी तो आंधी में भी थिर था चित्त तुम्हारा। तभी तो आंधी में भी थिर था चित्त तुम्हारा। ओ पिता, ओ पिता जाते जाते तुमने भेद दिए मौन के असीम अर्थ, संकेत के विविध पहलू, स्पर्श के अनगिन आयाम, पंच तत्व के सूक्ष्म संबंध और प्रयाण की त्वरित प्रक्रिया। ओ पिता, ओ पिता मंजे धागे का कमजोर परना, टूटन का अंतहीन सिलसिला, जाने कब से गुन रहे थे तुम। मैं देह थामे रही और तुम हौले से निकल लिए। मैं देह थामे रही और तुम हौले से निकल लिए इन आँखों के सामने
भी आवाज, कुछ भी तो नहीं बदला था, कुछ भी तो नहीं बदला था, सब कुछ बदल गया था। कुछ भी तो नहीं बदला था, सब कुछ बदल गया था। तुम शिव हो गए थे, देह शव। कुछ भी तो नहीं बदला था, कुछ भी तो नहीं बदला था, सब कुछ बदल गया था। तुम शिव हो गए थे, देह शव। पथराई आंखें ढूंढती रही थी शिव को शव में। पथराई आंखें ढूंढती रही थी शिव को शव में। अगली कविता सलीब पर। खूंटी पर टंगा है कुर्ता या टंगे हैं पिता सलीब पर। एक प्रश्न है, खूंटी पर टंगा है कुर्ता या टंगे हैं पिता सलीब पर। जिम्मेदारियों की कील से ठुके लटके हैं वर्षों से, और गर्व से तनी गर्दन झूलने लगी है धीरे धीरे। झूलती बाहों की परछाई गाथा सुनाती, झूलती बाहों की परछाई गाथा सुनाती है। कांधे पर लदे बेहिसाब दबाव का, और हवा में लहराता हिस्सा चिन्ह चिन्ह होते तन मन का। कुर्ता, कुर्ता पिता की यादों से लिपटा, उनकी देह गंध समोए, उनके संघर्ष और जीवन की त्रासदी की अकथ कथा बाँचता झूल रहा। दिख रहे हैं पिता झूलते हुए सलीब, दिख रहे हैं पिता झूलते हुए सलीब पर। एक बच्चे के लिए पिता का कपड़ा, शर्ट हो, कुर्ता हो, कितना मायने रखता है, खास करके बेटियों के लिए। कविता है पिता का कुर्ता। घड़ी की टिक टिक, अतीत के पन्नों की फड़फड़ाहट, यादों की सुलगन और पलों का भीगना अच्छा लगा उसे। गौर करें, घड़ी की टिक टिक, अतीत के पन्नों की फड़फड़ाहट, यादों की सुलगन और पलों का भीगना अच्छा लगा उसे। याद आई उसे वह सांवली किशोरी, याद आई उसे वह सांवली किशोरी। खुशी से छलछलाता उसका चेहरा कि पाई थी उसने आज पिता की कमीज। याद आई उसे वह सांवली किशोरी, खुशी से छलछलाता उसका चेहरा कि पाई थी उसने आज पिता की कमीज। ढीली ढाली, ढीली ढाली तन पर बेढब कमीज के रेशे रेशे से आ रही थी पिता की खुशबू। ढीली ढाली तन पर बेढब कमीज के रेशे रेशे से आ रही थी पिता की खुशबू। मलियाते रंग में बसी थी उनकी ईमानदारी की दमक। पिता का उतरन नहीं थी वह कमीज, पिता का उतरन नहीं थी वह कमीज, उसने मांगी थी हसरत से। वह खुश थी, बहुत खुश, मानो मेडल मिला हो उसे। पिता नहीं है, वह कमीज भी नहीं, पिता नहीं है, वह कमीज भी नहीं। उसके हाथ में है कुर्ता, पिता की खुशबू से लकदक, पिता की खामोशी और दर्द के बीच बुने खुशनुमा पलों का साक्षी। एक बार फिर जी उठे हैं पिता, एक बार फिर जी उठे हैं पिता, पूछ रहे हैं खैर खबर। एक बार फिर जी उठे हैं पिता,
पूछ रहे हैं खैर खबर। घर का मुखिया घर के दायित्व से अंतिम समय तक मुंह नहीं मोड़ता। एक ईमानदार मुखिया, एक पिता। कविता है जीने की जिद। जीने की जिद थी उसे, जीने की जिद थी उसे, पकड़ रखी थी उसने सांसों की डोर कसकर। जीने की जिद थी उसे, पकड़ रखी थी उसने सांसों की डोर कसकर। वह जानता था, वह जानता था उसके जाने के बाद बूढ़ा यह घर मर जाएगा बेमौत। वह जानता था उसके जाने के बाद बूढ़ा यह घर मर जाएगा बेमौत। छिन जाएगा पत्नी का श्रृंगार, छिन जाएगा पत्नी का श्रृंगार, फेंका रहेगा चाबी का गुच्छा। साजो सामान होंगे वही, साजो सामान होंगे वही, मन की गति बदल जाएगी। साजो सामान होंगे वही, मन की गति बदल जाएगी। बदल जाएगी पत्नी के सिंदूरी भाल पर खिंची रेख। वह जानता था, वह जानता था जता ना पाएगा। वह जानता था जता ना पाएगा कभी पत्नी से प्यार अपना। वह जानता था, वह जानता था जता ना पाएगा कभी पत्नी से प्यार अपना, और ना ही चिंता का सबब कि टूट गया तो, कि तार टूट गया तो कभी न बजेगा सरगम। नहीं पहन पाएगी वह पायल और बिछुआ, ना ही रचेगी मेहंदी उसके हाथों में। वह जानता था, वह जानता था उसके ढहते ही हिल जाएंगी दीवारें घर की। वह जानता था, वह जानता था उसके ढहते ही हिल जाएंगी दीवारें घर की। सिसकेगी पत्नी छिप छिप कर। काश, काश खुद को धुएं के हवाले करने से पहले, काश खुद को धुएं के हवाले करने से पहले कभी टटोल लेता अपनी जिजीविषा को, कभी टटोल लेता अपनी जिजीविषा। अगली कविता भाव नद संग। एकांत के सार्थक क्षणों में, एकांत के सार्थक क्षणों में अक्सर जब बंद करती हूँ नेत्र सीपियाँ, दमकने लगती हैं यादें तुम्हारी। एकांत के सार्थक क्षणों में अक्सर जब बंद करती हूँ नेत्र सीपियाँ, दमकने लगती हैं यादें तुम्हारी। उभर आते हो तुम पूरे वजूद के साथ, एक एक पल का नायाब नमूना लिए। वे पल जो अनमोल है मेरे लिए, तुमसे मिली छाती के रूप में। वे पल जो अनमोल है मेरे लिए, तुमसे मिली छाती के रूप में। उन पलों में तुमसे झड़ते बह बह आते वे मानवीय मूल्य, मेरे वजूद को रंग दे रहे एक अलौकिक आवाज। सच की कठोर भूमि पर टिके रहने की अगाध शक्ति और अपनी शर्तों पर जीवन के ताने बाने को बुन पाने की अनूठी क्षमता। पिता, तुम ना होकर भी मेरे भीतर सतत प्रवाह। पिता, तुम ना होकर भी हो मेरे भीतर सतत प्रवाहित, जीवन में भावनात सम, जीवन में भावनात सम। खामोशी की चार दीवारें।
तुम्हारी खामोशी की चहाड़ दीवारें अक्सर बढ़ जा करती है। तुम्हारी खामोशी की चहाड़ दीवारी अक्सर बढ़ जा करती है। उसके भीतर से लहकती ज्वाला की लपटें बेतरह झुलसा जाती हैं हरियाली मन के। तुम खोल क्यों नहीं देते? तुम खोल क्यों नहीं देते कोई एक सिरा? यूं आपस में जुड़े रहने की व्यवस्था तो ना होगी? तुम खोल क्यों नहीं देते कोई एक सिरा? यूं आपस में जुड़े रहने की व्यवस्था तो ना होगी उन अभेद्य दीवारों को जिन्हें तुमने ही खड़ी की। क्या तुम्हें भय था? क्या तुम्हें भय था चुप्पी के बिखरने का? क्या तुम्हें भय था चुप्पी के बिखरने का जो उसे कैद कर दिया? क्या तुम्हें सुनाई नहीं पड़ रही? क्या तुम्हें सुनाई नहीं पड़ रही बरसने की कठोर ध्वनि? मानो ठहाकर ही मानेगी। सब कुछ तितर बितर होने से बचाने की तुम्हारी कोशिश, क्या कहूं, कितनी नाकाम रही। सब कुछ तितर बितर होने से बचाने की तुम्हारी कोशिश, क्या कहूं, कितनी नाकाम रही है। काश तुमने कैद ना किया होता उसे। काश तुमने कैद ना किया होता उसे, बह जाने दिया होता तो बच जाती हरियाली। बच जाते तुम अपनी ही ज्वाला की झुलसन से। बच जाती हरियाली, बच जाते तुम अपनी ही ज्वाला की झुलसन से। पिता से एक सवाल, मेरे सवाल। कितने ही किरदार निभाए, कितने ही किरदार निभाए, बिना जतलाए बिना बतलाए मंजे हुए कलाकार की तरह। कितने ही किरदार निभाए, बिना जतलाए बिना बतलाए मंजे हुए कलाकार की तरह। जाते जाते भी ना छोड़ी अदाकारी, जाते जाते भी ना छोड़ी अदाकारी और रुखसत हो गए। क्यों पिता? क्यों पिता? क्यों बांध रखी थी तुमने अपनी एक अलग गठरी और हमें दी थी हिदायत कि छूना नहीं? क्यों पिता? क्यों पिता? क्यों बांध रखी थी तुमने अपनी एक अलग गठरी और हमें दी थी हिदायत कि छूना नहीं? तुम्हारी सुनी आंखों में उमकते नेह को हमने देखा था कई बार, मगर हर बार तुम रेत मल लेते थे और रुक जाता था नेह झड़ने से पहले। हम ढूंढते रहे बार बार तुम्हारा पिघलता रूप, पर पहरे बिठा रखे थे तुमने पिघलते जज्बात पर। पिता, आज तुम नहीं हो। पिता, आज तुम नहीं हो, फिर कौन है जो हटाए तुम्हारी रुखाई की अदाकारी से आवरण और दिखा सके कोरा सच? पर्दा उठ गया है, पर्दा उठ गया है। अमूर्त तुम दिख रहा है, नन्हा उदास मूक बालक। पिता, तुम बिना कठोर बने भी तो जी सकते थे किरदार। पिता, तुम बिना कठोर बने भी तो जी सकते थे किरदार, जीत सकते थे दिल, प्यार और वाहवाही। फिर तुमने क्यों चुना माँ के लिए घर और अपने लिए निहायत अंधेरा कोना? फिर तुमने क्यों चुना माँ के लिए घर और अपने लिए निहायत अंधेरा कोना? काश संकेत दे जाते तुम,
संकेत दे जाते तुम तो निकल आती मैं उस अंधेरे कोने से बाहर, जहां कैद हैं मेरे सवाल आज भी, जहां कैद हैं मेरे सवाल आज भी। फैला था उजास रात, रात नींद जब भर रही थी आगोश में, रात नींद जब भर रही थी आगोश में, तुम आए थे पिता मुझे जगाने, होने का मतलब समझाने। रात नींद जब भर रही थी आगोश में, तुम आए थे पिता मुझे जगाने, होने का मतलब समझाने। अनुभूतियों के द्वार से आने लगी थी झिलमिल झिलमिल किरणें, मानो बरस रहा हो नेह तुम्हारा, गोधुली बेला से चुप चुप स्मृतियों पर, और बहा दे रहा हो अवसाद का धूसर पर। मैं उनींदी आंखों से तुम्हें निहारती, समाने लगी थी तुम्हारे कहन के भावबोध में। मैं उनींदी आंखों से तुम्हें निहारती, समाने लगी थी तुम्हारे कहन के भावबोध में। खुलने लगी थी खिड़कियां, खुलने लगी थी खिड़कियां, झांकने लगे थे अर्थ। मेरे भीतर फैला था उजास तुमसे, मेरे भीतर फैला था उजास तुमसे। धन्यवाद।